صباحا ومجددا فرنوا بنذر طاهر وجنان. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. اس آیت کا یہ ترجمہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے جیسے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور سب نبیوں کے خاتم ہیں اور اللہ ہر چیز کا خوب علم رکھنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مخالفین جماعت اسلام احمدیہ ہم پہ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ من ذالک ہم ختم نبوت کے منکر ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ان کے تمام علماء ایک نبی کے منتظر ہیں اور وہ تسلیم کرتے ہیں کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انتظار کر رہے ہیں اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو وہ نبی اللہ ہوں گے۔ لیکن یہ ختم نبوت کے خلاف نہیں، کیونکہ جب مسیح آئیں گے تو وہ اسلام کے لیے آئیں گے، وہ امتی نبی ہوں گے اور پوری دنیا میں اسلام کی تبلیغ کریں گے۔ صحیح مسلم کی مشہور حدیث ہے جو ہم اکثر اوقات پیش کرتے ہیں، جس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرمایا کہ جو مسیح آئیں گے وہ نبی اللہ ہوں گے، بلکہ اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نبی اللہ 4 بار کہا۔ پھر مشہور عالم شیخ الاسلام حضرت ابن تیمیہ رحم اللہ اپنی کتاب الجواب الصحیح میں لکھتے ہیں، وَهَذَا صِفَتُ خَاتَمِ الرُّسُلِ، یعنی یہ صفت جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم الرسل کی دی گئی ہے، الَّذِي لَا يَأْتِ بَعْدَهُ نَبِيٌّ، اس کا مطلب ہے کہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا، ینسخو شرعہو، جو کہ ان کی شریعت کو منسوخ کر سکے۔ پھر انہی کے عالم امام سیوطی رحم اللہ اپنی کتاب الحاوی للفتاوی میں لکھتے ہیں، فَإِن تَخَيَّلَ فِي نَفْسِهِ أَنَّ عِيسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ قَدْ ذَهَبَ وَصْفُ النُّبُوَّةِ عَنْهُ وَانْسَلَخَ مِنْهُ فَهَذَا قَوْلٌ يُقَارِبُ الْكُفْرَ، کہ اگر آپ یہ خیال کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے صفت نبوت چھین لی جائے گی، پھر یہ قول تو کفر کے نزدیک ہے، لِأَنَّ النَّبِيَّ لَا يَذْهَبُ عَنْهُ وَصْفُ النُّبُوَّةِ أَبَدًا وَلَا بَعْدَ مَوْتِهِ، کیونکہ نبی کے لیے ممکن ہی نہیں کہ اس سے صفت نبوت کبھی بھی چھین لی جائے، نہ اس کی زندگی میں نہ وفات کے بعد۔ یعنی ان کے علماء کے نزدیک تو فتویٰ یہ ہے کہ اگر کوئی یہ بات کہے کہ جب مسیح آخر الزمان میں آئیں گے تو وہ نبی نہیں ہوں گے، پھر یہ بات کفر ہے۔ تو حقیقت میں ختم نبوت پہ تو اختلاف ہی نہیں، اختلاف اس بات پہ ہے کہ جس مسیح نے آنا ہے وہ کون سا مسیح ہے، کیا وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے جو کہ بنی اسرائیل کی طرف 2000 سال پہلے بھیجے گئے تھے، یا وہ اس امت میں سے ایک مسیح ہوں گے۔ قرآن کریم اور احادیث سے ثابت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وفات پا چکے ہیں اور اس دنیا میں کبھی بھی واپس نہیں آئیں گے، بلکہ صحابہ کا پہلا اجماع بھی اسی بات پہ تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تمام رسول فوت ہو چکے ہیں۔ اب ہم انہی کے علماء سے ثابت کریں گے کہ یہ سب ایک نبی کے منتظر ہیں اور تسلیم کرتے ہیں کہ مسلمانوں کو نبوت کی ضرورت ہے اور ایک نبی آئیں گے، ضرور آئیں گے، بلکہ یہ تو کہتے ہیں کہ جو یہ بات کہہ دے کہ وہ مسیح نہیں آئیں گے وہ بھی کافر ہیں، اور جو یہ بات کہہ دے کہ وہ نبی نہیں ہوں گے وہ بھی کافر ہیں۔
पहले ये उलमा कहते थे कि जब मसीह आएंगे तो वो नबी नहीं होंगे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जमात अहमदिया की तबलीग की वजह से इन तमाम मुल्लाओं को अपना अकीदा बदलना पड़ा और अब वो सब यही कहते हैं कि कभी भी ये नहीं कहना कि वो नबी नहीं होंगे। अब इन उलमा से हम सुनेंगे कि मसीह नबी ही होंगे, और मैंने हर फिरके के उलमा से ये साबित किया है। मैंने आपको बताया था कि मौजू के हवाले से आपका मौजू जो है वो बिल्कुल मुबहम है कि आपके और हमारे अकीदा खत्म नबूत में क्या फ़र्क है। ये क्या कौन सा मौजू है? तो ये कोई ना कोई इख्तिलाफी बुनियादी इख्तिलाफ है, ये सिर्फ ताबीर का इख्तिलाफ। ईसा अलैहिस्सलाम नबी है, इसमें कोई शक नहीं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी है, सच्चे नबी है, और नबी से नबूवत छीनी नहीं जाती है। तो जब वो आएंगे नबी ही होंगे, तो जब वो आएंगे नबी ही होंगे। तो ईसा अलैहिस्सलाम उम्मती भी है, नबी भी है। तो ईसा अलैहिस्सलाम उम्मती भी है, नबी भी है। ईसा अलैहिस्सलाम पर वही भी आएगी, लेकिन वही का अलग दीन के किसी मसले के साथ नहीं होगा। ईसा अलैहिस्सलाम पर वही भी आएगी, लेकिन वही का अलग दीन के किसी मसले के साथ नहीं होगा। इसके अलावा एक और बहुत अहम बात, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो नबी है, जब दोबारा जहूर होगा तो वो ईसाइत पर, इंजील पर अमल करेंगे या कुरान पर या इस्लाम पर अमल करेंगे? इंतहाई वाज़े और साफ आता है कि वो नबी तो हैं, नबी जब आएंगे तब भी नबी नबी ही होंगे। नबी तो हैं, नबी जब आएंगे तब भी नबी नबी ही होंगे। ऐसा नहीं है कि वो नबी नहीं होंगे, लेकिन वो ईसाइत पर अमल नहीं करेंगे, वो इस्लाम पर अमल करेंगे और शरीयत मुहम्मदिया ही पर को नाफिज करेंगे। अब वो तीसरा सवाल करेगा, पहला सवाल है नबी आएगा, जवाब है नहीं आएगा। दूसरा सवाल है हजरत ईसा आएंगे, जवाब है आएंगे। अब तीसरा सवाल है हजरत ईसा जब आएंगे उम्मती होंगे या नबी होंगे? अब ये तीसरा सवाल है। जरा गौर करना कैसे इंसान को पकड़ते हैं, कैसे इंसान को पकड़ते हैं, और बड़े बड़े पढ़े लिखे बंदे इनके जाल के अंदर फंस जाते हैं, और बड़े बड़े पढ़े लिखे बंदे इनके जाल के अंदर फंस जाते हैं। इसलिए जिम्मेदारी उलमा की कि आपको खबरदार करना। अब बंदा कहता है उम्मती होंगे, वो सही मुस्लिम की हदीस पेश करते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर ईसा नबीउल्लाह आएंगे। वो कहते हैं तुमने कहा था उम्मती, यहां तो नबीउल्लाह है। एक दूसरी हदीस के अंदर जो अबू दाऊद शरीफ के अंदर है, आपने बयान फरमाया लैस बैनी व बैन ईसा नबीयुन, मेरे बीच और ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के बीच कोई दूसरा नबी नहीं है। व इन्नहु नाज़िलुन, और वो यकीनन नाजिल होने वाले हैं। जब तुम उन्हें देख लो तो पहचान लेना कि हज़रत ईसा इब्ने मरियम इस दुनिया में आएंगे नबूवत ही की हालत में, यानी वो अल्लाह के नबी रहेंगे, उनसे नबूवत छीनी नहीं जाएगी। अलबत्ता अपने नबूवत की और अपने शरीयत की तरवीज नहीं करेंगे। इस दुनिया में जब आएंगे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत ही के ताबे होंगे, वैसे ही नमाज पढ़ेंगे, वैसे ही लोगों के बीच फैसले करेंगे, वैसे ही लोगों के बीच हुक्म करेंगे। गोया कि इस दीन की तजदीद के लिए दुनिया में आएंगे, इस दीन को बदलने के लिए इस दुनिया में आएंगे नहीं, तो उन वो अपनी नबूवत पर बाकी रहेंगे। तो ईसा इब्ने मरियम तो वो नबी होंगे, वो नबी होंगे, वो उनके बारे में तो ये हदीस मुस्लिम शरीफ की वाज़ह तरीन हदीस है कि वो नबीउल्लाह, नबीउल्लाह के चार दफा अल्फाज आए हैं कि वो नबीउल्लाह, नबीउल्लाह के चार दफा अल्फाज आए हैं कि नबीउल्लाह होंगे, और यही मुसलमानों का अकीदा है कि नबी से नबूवत छीनी नहीं जाती, नबी से नबूवत छीनी नहीं जाती। जो एक दफा नबी, जिनको नबी बना दिया अल्लाह ने, तो वो नबी है, वो नबी ही रहेगा, वो नबी ही रहेगा। तो ईसा इब्ने मरियम की वो निशानी, वो क़यामत के कुरम में वो जनाब वो जब नज़ूल करेंगे तो वो नबी ही बन के आएंगे, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो उम्मती भी होंगे, वो उम्मती नबी होंगे, और मेरे आका की शरीयत के ऊपर वो अमल करेंगे और उसी की शरीयत की तबाह करेंगे और इशात करेंगे। कादियानी आजकल एक सवाल पूछते हैं हमारे नौजवानों से, हुज़ूरे पाक के बाद किसी नबी ने आना है? वो कहते जी नहीं आना, फौरन पूछते हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे?
आपने कहना जी आएंगे, वो पूछेगा नबी होंगे। अब आप दो जवाब हैं, या तो आप कहेंगे होंगे तो वो कहेगा आप तो नबी आ गया, या आप कहेंगे जी नहीं होंगे। अगर आप कहते हैं नहीं होंगे तो ये बहुत बुरी बात है, क्योंकि नबूवत मिलने के बाद छिन नहीं जाती। अगर आप कहते हैं नहीं होंगे तो ये बहुत बुरी बात है, क्योंकि नबूवत मिलने के बाद छिन नहीं जाती। वो नबी होंगे ये यकीनी बात है, वो नबी होंगे ये यकीनी बात है। बाद में जो लीडरशिप है असल में वो तो एक पैगंबर के हाथ में आएगी, वो तो एक पैगंबर के हाथ में आएगी, हजरत ईसा इब्ने मरियम। वो पैगंबर भी होंगे और उम्मती भी होंगे, वो पैगंबर भी होंगे और उम्मती भी होंगे, और उनकी पैगंबरी छीनी नहीं होगी उस उम्मती होने की वजह से, और उनकी पैगंबरी छीनी नहीं होगी उस उम्मती होने की वजह से, क्योंकि बुखारी मुस्लिम में अहदीस है कि अल्लाह ताला उनको वही के जरिए बताएगा कि उन्होंने आगे क्या क्या करना है। अल्लाह ताला उनको वही के जरिए बताएगा कि उन्होंने आगे क्या क्या करना है। कल को कोई कहेगा इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में 70,000 अगर अंबिया हैं तो हमारे नबी की औलाद में क्यों नहीं पैगंबर हो सकते, और कादियानी इसी की प्ली लेते हैं। वो कहते हैं आपने ईसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल से उधारे नबी को लेने हैं, उम्मती नबी इस उम्मत में क्यों नहीं हो सकता, हुजूर की उम्मत अफजल है या बनी इसराइल अफजल है? तो कहते हैं हमने ले लिया, आप उधारा लोगे ईसा को, हमने गुलाम कादियानी को उम्मती नबी ले लिया। खातमुन नबीयीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उम्मती नबी ये है। खातमुन नबीयीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उम्मती नबी ये है। उम्मती नबी एक तो आप भी मानते हो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, उम्मती नबी एक तो आप भी मानते हो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। चाहे वो उम्मती की शक्ल में आएंगे लेकिन नबूवत तो अल्लाह ने छीनी नहीं होगी, चाहे वो उम्मती की शक्ल में आएंगे लेकिन नबूवत तो अल्लाह ने छीनी नहीं होगी। तो एनालॉजीज तो माशाल्लाह उनकी भी बड़ी जबरदस्त है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हज़रत ईसा को वही कहेगा। अब देखिए यहाँ पे अंबिया, ये एक बड़ा अहम नुक्ता है, वही किसके ऊपर होती है? नबियों के ऊपर। तो यहाँ पे कुछ लोग अगर ये कहते हैं ना ईसा से नबूवत वापस ले ली जाएगी, ये बात गलत है। ईसा नबी होंगे तो अल्लाह उस वक्त भी वही करेगा। अर्ज की आपके सामने पहले अर्ज किया था और लोगों के सामने ये बात आ चुकी है कि हजरत ईसा अलैहि सलातो वस्सलाम भी हुजूर के उम्मत, हुजूर नबी होने के बावजूद उम्मती होंगे। मैं उनको नबी उम्मती कहता हूं, नबी हैं और उम्मती हैं। कि हजरत ईसा अलैहि सलातो वस्सलाम भी हुजूर के उम्मत, हुजूर नबी होने के बावजूद उम्मती होंगे। मैं उनको नबी उम्मती कहता हूं, नबी हैं और उम्मती हैं। जहां तक जमात अहमदिया का ताल्लुक है, ना ही हमने किसी गैर मुल्क की ताकत से कभी यह कहा है कि हमें पाकिस्तानी असम्बली के आयन में तरमीम करवा कर कानून और आयन की नज़र में मुसलमान बनवाया जाए, ना ही हमने किसी पाकिस्तानी हुकूमत से कभी इस चीज़ की भीख मांगी है, ना ही हमें किसी असम्बली या हुकूमत से मुसलमान कहलाने के लिए किसी सर्टिफिकेट की ज़रूरत है, किसी सनद की ज़रूरत है। हम अपने आप को मुसलमान कहते हैं क्योंकि कुसल मुसलमान हैं हम, हमें अल्लाह ताला ने और उसके रसूल ने मुसलमान कहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कलमा पढ़ने वाले हैं। हम तमाम अरकान इस्लाम और अरकान ईमान पर यकीन रखते हैं। हम कुरान करीम पर ईमान रखते हैं और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुन नबीयीन मानते हैं, जैसे कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है और जिसकी मैंने अभी तलावत की है। हम इस बात पर अला वजल बसीरत कायम हैं कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन हैं, बल्कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने साफ साफ और वाज़े लिखा है, मुतअद्दिद जगह इसकी वजाहत फरमाई है कि जो ख़त्म नबूवत का मुनकर है मैं उसे बेदीन और दायरा इस्लाम से ख़ारिज समझता हूँ, वो न अहमदी है न मुसलमान है। बस हमारे ख़िलाफ़ ये शोरश पैदा की जाती है और हम पर जो इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम ख़त्म नबूवत के मुनकर हैं और नाउज़ु बिल्लाह आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़त्म नबी नहीं मानते, ये नहायत घटिया और घनौना इल्ज़ाम है जो हम पर लगाया जाता है। ये इल्ज़ाम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दावे के वक्त से लगाया जा रहा है जमात अहमदिया पे और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम पे, और वक्तन फ़क्तन
इन लोगों को इस बारे में उबाल उठता रहता है जब भी अपने मकासद हासिल करने हों। जैसा कि मैंने कहा, मैंने अपने जवाब में दो बातें कही थी, एक इमाम आ गया है हमने पहचान लिया, दूसरा ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए, ठीक है ना। नबूवत का जिक्र नहीं किया, क्यों नहीं किया मैं आपको बताता हूं, इसलिए कि नबूवत के बारे में हमारा इख्तलाफ है ही नहीं। ये सारे मौलवी झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, उसकी वजह यह है, आप इनसे पूछ के देख लें, किसी मस्जिद में चले जाएं, आप इनसे पूछें कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क्या दुनिया में कभी कोई नया या पुराना नबी कहीं नहीं आएगा। रसूलुल्लाह सल्लम के विसाल के बाद क्या दुनिया में किसी खित्ते में कहीं भी ना कोई नया नबी आएगा ना कोई पुराना नबी आएगा, ये बताओ। वो कहेंगे नहीं, पुराना आ सकता है, नया नहीं आ सकता। मोहम्मद रसूलुल्लाह से पहले का नबी दोबारा आ सकता है, यही उनकी बदनीयती है जिसकी वजह से ईसा को जिंदा बनाया हुआ। अब उनसे आप पूछें कि तुम तो कहते थे उम्मत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम पर नबूवत खत्म हो गई, तो अब कहते हो पुराना नबी दोबारा आएगा। अगर जरूरत नहीं थी नबूवत की तो लाया क्यों जाएगा। वो कहेंगे इसीलिए जिंदा रखा हुआ है कि रसूलुल्लाह सल्लम के आने से नबूवत तो खत्म हो गई, नबूवत की जरूरत खत्म नहीं हुई। ये किसी माकूल आदमी को काबिल कबूल है ही नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला पर हमला, उसकी हिकमत पर हमला है। कोई आदमी कह दे कि रोटी की जरूरत है, रोटी की सप्लाई बंद, अब ये बड़ा जुल्म है, रोटी की जरूरत है सप्लाई बंद, कहते नहीं हम बैकडोर से ले आएंगे, फिक्र न करो, कोई माकूल बात है। बस फर्क सिर्फ ये है, हम कहते हैं जरूरत है कि नहीं, ये भी कहते जरूरत है। हम कहते हैं फ्रंट डोर से रोटी आएगी, मोहम्मद रसूलुल्लाह की उम्मत से वो पैदा होगा जिसको खुदा ताला नबूवत की जरूरत पूरी करने के लिए उम्मत मोहम्मदिया में भेजेगा। ये कहते हैं फ्रंट डोर बंद है, बैक डोर से होगी, पुराने नबी को लाया जाएगा और उम्मत मूसवी के नबी को उम्मत मोहम्मदिया का नबी बनाया जाएगा। नबूवत का इनकार है ही नहीं, उम्मत मूसवी के नबी को उम्मत मोहम्मदिया के नबी बनाया जाएगा। हम कहते हैं उम्मत मोहम्मदिया के गुलाम मोहम्मद को उम्मत मोहम्मदिया के नबी बनाया जाएगा, ये फर्क है। इसलिए खत्म नबूवत वाला वो अकीदा बिल्कुल झूठा पेश किया जा रहा है। आप इसकी तस्दीक करके देख लें, हर जगह आपको ये जवाब मिलेगा। अगर आप कहेंगे कि नबूवत पुराना नबी भी नहीं आ सकता तो आपको कहेंगे तुम काफिर हो, भागो यहां से, और पाकिस्तान में हो तो भागो नहीं, मार भी पड़ सकती है। शुक्रिया। इफ यू हैव नॉट येट सब्सक्राइब्ड, मेक श्योर टू सब्सक्राइब एंड क्लिक ऑन द बेल आइकॉन सो यू कैन गेट नोटिफिकेशंस फॉर एवरी न्यू वीडियो। ऑल्सो मेक श्योर टू लाइक एंड कमेंट ऑन द वीडियो एंड फॉलो ऑन ट्विटर एंड इंस्टाग्राम। محمد صل على سيدنا صل على محمد صل على